हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम बात करने वाले हैं एलेक्स सिरप के बारे में। ये सिरप सूखी खांसी के लिए है। बात करें तो इसका MRP 141 रुपये के करीब का है। ये सिरप ग्लेनमार्क के द्वारा बनाया गया है। इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथ्सोफन, हाइड्रोब्रोमाइड, फेनोल्फाइन, हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफिलरमाइन मिला हुआ है। आइए अब बात करते हैं यह दवा किन किन बीमारियों में प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग एलर्जी जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देती है। अब बात करते हैं इसका डोज के बारे में। इसका डोज डॉक्टर्स के सलाह से ही लें। ऐसे तो इसका डोज एडल्ट के लिए 7 से 10 ml दिन में 2 से 3 टाइम लिया जाता है। इसका साइड इफ़ेक्ट नींद आना, उल्टी आना, सिर दर्द, घबराहट, चक्कर आना, सीने में जलन इत्यादि हो सकता है।